क्या क्या क्या? ये क्या है? डांसिंग डॉग। तो इसको खेलने में बहुत मजा आएगा। चलो देखते हैं क्या और भी मजा आता है इसको खेलने में कि नहीं आता। चलो हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं क्योंकि ये न्यू टॉय आया है। चलो फ्रेंड्स इसको खोलते हैं। चलो अब हम इसको क्या करते हैं? ओपन देखते हैं कहाँ से होता है। यहाँ से होता है क्योंकि टेप लगी हुई है ना, इसलिए यहाँ से होता है। ये देखो हो गया ना ओपन। ये देखो ये मैं आपको फोटो दिखा देती हूँ। ये होता है, ये और ये आप दोनों को सेम लग रहे हैं ना, आप सबको तो सेम ही होता है। और ये डॉग भी सेम ही है। ये आप देख रहे हो ना कि ये डॉग के ऊपर लग चुका है। हम भी इसको ट्राई करके देखते हैं इन्होंने कैसे करा है, वैसे हम करेंगे, जुड़ाएंगे और फिर खेलेंगे। हम इसका ऐसे नहीं कर सकते, हम इसको लेटाते हैं, ऊपर कर देते हैं, पकड़ के रखना पड़ेगा हमें। इसको ऐसे घुसाना है, इस होल में घुसाना है। मेरी फिंगर जा रही है ना, तो इस होल में एक और होल है, देख रहे हो आप? और ये इसमें भी एक होल है, तो इस पे ये सेट हो जाएगा ऐसे। ये देखो सेट हो चुका है ये। अब हम इसमें सेल डालेंगे क्योंकि ये है इसकी बैक साइड। ये देखो इधर 1 डलता है, इधर 2 डलता है, इधर 3 डलता है। 1 2 3। ये है मेरे गोल्डन एंड ब्लू सेल। तो हम इसको करते हैं। पहले मैं लूंगी माय फेवरेट कलर गोल्डन। ये गोल्डन डल चुका है। अब मैं फिर से लूंगी गोल्डन, माय फेवरेट कलर। ये सेट हो चुका है। मैं फिर से अब मैं लूंगी ब्लू कलर। ये देखो ये लगा दिया मैंने। अब मैं इसका लगाऊंगी ढक्कन। अब देखते हैं इसका बटन कैसे है। ये रहा बटन। अब मैं इसका बटन चलाऊंगी, इधर है इसका बटन, तो मैं इसको ये घूमता भी है। ये इसका डब्बा भी है। वाह कितना क्यूट है ये। बहुत क्यूट है। ये देखो
मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप मेरे एक और वीडियो देखो, बहुत सारी वीडियोस है मेरे पास टॉयज की। ओके बाय।